हर सेकंड धरती पर लगभग 100 बार बिजली गिरती है। मतलब जब तक आप ये सुन रहे हो, अभी इसी पल कई जगह आसमान फट चुका है। हर दिन 8 करोड़ से ज्यादा बार, हर साल 300 करोड़ बार से भी ज्यादा। और सबसे खतरनाक बात, एक लाइटनिंग बोल्ट की गर्मी 27,000 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचती है। ये सूरज की सरफेस से भी 5 गुना ज्यादा है। यानी जो बिजली आपके पास गिरती है, वो एक पल के लिए सूरज से भी ज्यादा गर्म होती है। नेचर इंसान से कहीं ज्यादा पावरफुल है। ऐसे फैक्ट्स के लिए फॉलो करो द क्यूरियस प्लैनेट।